दोस्तों, अगर आप कॉमेडी वीडियो बनाते हैं या कोई और वीडियो बनाते हैं, उसमें अगर फ़नी इफ़ेक्ट आप डालना चाहते हैं, फ़नी साउंड अलग से एक्स्ट्रा डालना चाहते हैं, वीडियो को और मज़ेदार बनाना चाहते हैं, तो चलिए आपको बताएंगे एक ऐसे वेबसाइट के बारे में जहां से आप लाखों हज़ारों वीडियो या ऑडियो साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए लेकर चलते हैं आपको क्रोम ब्राउज़र पर। तो आप अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लीजिए। तो दोस्तों, मैंने अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया। तो क्रोम ब्राउज़र में जाकर दोस्तों आपको सर्च करना है मिक्सकिट, MIXKIT, मिक्सकिट आपको टाइप करके सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद दोस्तों आपको मिक्सकिट का वेबसाइट ही ओपन हो जाएगा। तो ओपन होने के बाद दोस्तों आपको कैसा आपको साउंड इफेक्ट चाहिए, ऊपर आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ से दिखाई दे रहा है। तो आपको ट्रांजेक्शन का चाहिए, नेचुरल चाहिए, टेक्नोलॉजी चाहिए, फ़नी चाहिए। चलिए दोस्तों, हमको फ़नी चाहिए, फ़नी पर क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर दिखा रहा फ़नी फाट लव कार्टून हैप्पी, तो हमको फ़नी पे क्लिक कर देना है। फ़नी पे क्लिक करने के बाद दोस्तों हमको स्क्रॉल करके नीचे आना है। ये चार जो हरे हरे पट्टी में दिखाई दे रहा है, इसको हम डाउनलोड नहीं कर पाएंगे क्योंकि ये डेमो है। तो चलिए दोस्तों, यहाँ से हमारा वाइट दिखा रहा है, तो हमको इस पर क्लिक करके सुन लेना है कि कैसा है। तो चलिए दोस्तों, हम एक को प्ले करके देखते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर बहुत सारा साउंड इफेक्ट दिया गया है। तो आप अगर कॉमेडी चाहते हैं, फ़नी चाहते हैं, तो फ़नी भी डाउनलोड कर, जैसा चाहेंगे वैसा ही डाउनलोड हो जाएगा दोस्तों। तो आप आसानी से डाउनलोड, चलिए दोस्तों एक आपको डाउनलोड करके सुना देते हैं। तो दोस्तों, हमको डाउनलोड करने के लिए हमको क्लिक करना है यहाँ पर, जहाँ डाउनलोड का ऑप्शन दिखा रहा है वहाँ पर हमको क्लिक करना है। तो दोस्तों, हमारा डाउनलोड हो गया है, ऊपर आपको दिखाई दे रहा है, डाउनलोड हो जाएगा। आसानी से आप डाउनलोड कर पाएंगे और अपने कॉमेडी वीडियो, अन्य किसी वीडियो पर साउंड इफेक्ट लगाकर और भी मज़ेदार बना सकते हैं।